है गाइस, जैसे कि तुनी मन देखे पता है এখন मैं यहाँ हमनी के टिंगराई पथार। तो गाइस तुनी मन देखा था एकदम दूर दूर तक ले, बहुत दूर तक ले पथार है, बहुत बड़ा है। और अभी सांझ के समय हो गए, सबको धान उन काट के चल गए। और देखे पता कितना बड़ा है गाइस। जैसे कि गाइस तुनी मन के काल बता रहा जब मैं शॉर्ट फिल्म शूट करो तो गाइस का हले माने मोर फोन से शॉट करो तो नाइट के सीन में माने बहुत ज्यादा नॉइस आ गई। नॉइस आ गई माने लो लाइट कंडीशन के खातिर में माने नॉइस ज़्यादा आ गई। और बजट भी नहीं कि हमने समझे जे हमने कैमरा एफोर्ड करे फॉरवर्ड बोल के, तो मोबाइल में शूट करे थी। और ये खातिर थोड़ा नॉइस ज़्यादा हो गई। कोनो बात नहीं है, वीडियो जैसे भी करके शूट करब और बना के रेडी करब बोल के हमने ठान ली और करब। तो सपोर्ट करबा गाइस, शेयर करबा, शेयर नहीं करा तो निमन।